नमस्कार बंधुगण मु पुणी थे आसीगली डॉक्टर त्रिलोकनाथ पांडे। आज आम अच्छु भुवनेश्वर नंदनकानन रे देखिपे आप केते सुंदर जगहटी बर्तमान संध्या आसला आम बर्तमान एलिफेंट केव पाखु आसचु। एठारे आम देखा ए हाथी यहाँ हूँ एलिफेंट केव। ये आप देखिपे दीटी हाथी अच्छा खूब सुंदर हाथी ये बसियापाई भी बढ़िया जगह कराई। एगुड़ा दीटी होती आमर इंडियन एलिफेंट आहि टी देखेबे जदि देखे पारे एलिफेंट गुड़ा को से देखिपे आप एलिफेंट अच्छा से भितर आठ एलिफेंट देखापी बसियापाई भी केते बढ़िया ये कराई। आप देखिपे ये बस समस्ते। बर्तमान मुझे किसी नंदनकानन विषय कहना चाहूँगी। बर्तमान टी चेंज हो जाए ये देखो ये आसीगला आमर क्रिशु ये हूँ आम क्रिशु आम आसलु नंदनकानन बुलायापी क्रिशु सहित। बर्तमान क्रिशु बुलायापी पलैबे सी कहले आम पलैबू सी चलिए पलैले ठीक अच्छे। हाँ मुझे कहती टी नंदनकानन विषय कहवाई। बर्तमान टी सब आपको प्रथम टिकेट काटा पड़ो। बहुत लोग ऑनलाइन टिकेट भी करूना आप देखिए से पाखे गोटे आप व्हाट्सएप मेसेज थी आप स्कैन कले आराम से ऑनलाइन टिकेट भी करेंगे। ऑनलाइन टिकेट कर सारापर डायरेक्ट आप पलि आसवे आसिकी आपणकर से बैटेरी गाड़ी अच्छी बैटेरी गाड़ी पाखक आसिले आप बैटेरी गाड़ी टिकेट करेंगे। पाखापाखि जनका 80 टंका लेखा नौ बैटेरी गाड़ी पे बैटेरी गाड़ी टिकेट सहित आप सफारी टिकेट भी करेंगे। सफारी टिकेट पाखापाखि आपंकर हूँ 110 टंका 110 टंका पर हेड आ बैटेरी गाड़ी हूँ 80 टंका पर हेड। यहाँ कर सारापर आप सीधा आसीजे बैटेरी पार्किंग पाखक। बैटेरी पार्किंग पाखे आसला आप लाइन लगे बसवे आ सी आपन को चारिआडे नहीं जीवे ताकर विभिन्न प्रकार स्टपेज अच्छी। फर्स्ट सेकेंड थर्ड स्टपेज पर आप जीवे सफारी पाखक। सफारी रे आप प्रथमे देखीदे पारे सफारी तापर पुणी आसला से आपको विभिन्न स्टपेज गुड़ाक बुलेदेव और आप नंदनकानन को आराम से बुली पारे। गोटे कथा मन रखिए आप जिते भी सफारी करने चाहते मन रखिए 4:15 पूर्व सफारी चढ़ीजे और एल्स 4:15 बेलू सफारी बंद हो जाऊँगी। 4:15 पर जब जी आप सफारी करें ना। मुझे भावुँ आपण को ये इनफर्मेशन टी भल लगी ये कही मोर आज छोटिया इनफर्मेशन टी ये रखुची। नमस्कार बंधुगण।